हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 12 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में जब भी आप कॉल करते हैं तो कॉल पे जो है आवाज़ आपके फ़ोन से नहीं जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि कॉल पे जो है ना बात करते समय हमारे फ़ोन से आवाज़ नहीं जाती है। तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना ये फाइल का ऐप होता है, गूगल फाइल का ये ऐप होता है, इसे ओपन करना है। इस ऐप के अंदर आपको नीचे ऐप्स का ये ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना नीचे की साइड आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ये वाला एंड्रॉइड सिस्टम इंटेलिजेंस का। इसके ठीक सामने 3 डॉट पे टैप करना है। आपका एक ये पेज आता है, इसमें आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है, ठीक है? आपका ये पेज आता है, इसमें आपको स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको नीचे क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका ये पेज आएगा, इसे ओके करना है। आपका ये कैच के सामने वाला डेटा 0 हो जाएगा, ठीक है? अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको जो है मोबाइल फ़ोन को रिबूट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उँगली से दबा के रखना है। आपका एक पेज आता है ये वाला, इसमें आपको बीच वाला बटन जो है ना रिबूट की तरफ सरका देना है। इससे आपका फ़ोन ऑटोमैटिक स्विच ऑफ होके ऑटोमैटिक स्विच ऑन हो जाएगा, ठीक है? अगला काम करना ये है कि मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है, ठीक है? आपको नीचे ना सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा, सिक्योरिटी अपडेट पे टैप कर लेना है, ठीक है? अब आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो नीचे की साइड में माइक होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है कि उसमें थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन से जो ना आवाज़ नहीं जाती है। तो अगला काम आपको करना है क्या है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है? आपको नीचे की साइड ना फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज़ ऑल डेटा पे टैप करना है। आपका एक पेज आता है, इसमें आपको फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले ना 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए यहाँ से बैकअप पे टैप करके। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपकी ये जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना?